कैसे फेरू फेरू लेना उसको डाल दिया। बेटा लगा कल जाओ ही करते हैं। आधी पक्कड घेऊन गेलं जीजीवाला रे पक्कड मी 4-5 दिवस झाले पकडे काम करतो हो जाएगा 10-15 मिनट। हाँ हो गया ना, आपको बताइए क्या हीटिंग बचा होगा, मुझे नहीं रोटी या फ्लोरिंग करेंगे उस पर हीट करेंगे ना इसको, बस हीट करके छोड़ देंगे ना, हाँ चिपक जाएगा। चाहिए इधर होता है वैसली वायर में, ये लोग हैं गांव में क्या करते साला कुछ नहीं करते, सीधे डंडा लिया क्यों फंसा दिया, फ्यूज लगाना है तो प्लायर फ्यूज भी नहीं बांधते साले, प्लायर से लिया एल्यूमिनियम वायर, इधर छुआया उधर मारा, सीधे शॉर्ट हो गया वो तुरंत। बोलते थे वायरमैन की ITI में लड़के क्या सीखते हैं, बोलते कहाँ काम आता है ये, गाँव के हमारे इधर लाइनमैन जो आते हैं ना, ये जो सिखाते हो फालतू की चीज़ ITI में किस काम में आता है, यहाँ काम आता है। UG पे कभी काम ही नहीं किया सालों ने, ओवरहेड में किया टोटल काम, उसमें भी लाइनमैन कभी काम नहीं करता, लाइनमैन अपने इधर बंदे रख के रखता है। तो लाइनमैन हमारे गांव का ना बहुत बड़ा आदमी माना जाता है गांव में, क्योंकि वो बंदे सैलरी कुछ काम नहीं करता, वो 100-200 में लड़के रख लेता है डेली बेस पे। हाँ जब काम आता है तो भेज देता हूँ उनको, कॉल रहेगा तो अपना घर में आराम से पड़ा रहता है, सिर्फ वो जाता है मीटिंग अटेंड करने, सिटी में नहीं रहता है ऐसा, वो पेटी लेने जाता है बस, जो बड़े बड़े वो हैं व्यापारी है ना, तुम्हारा मीटर का इतना कम कर दिया है, दो इतना देते हैं बराबर लोग, पता है ना। यहाँ लग रहा है कि हाँ भैया काम कर रहे हैं यहाँ पे, सिटी में होता है, सिटी में काम होता ही है, नहीं करेगा तो फिर प्रॉब्लम है वही नहीं। केबल शॉर्ट नाही पडणार इकडे केसली वरती आहे ना, इथून येत नाही, जाऊ दे तशाला ते चालत, तो काय फ्लोरिंगच करणार रे या लेवलला। आतापर्यंत स्टो होता आमच्याकडे, आत्ता घेतला त्याला काय त्याला गॅसच्या याच्यावर वापरत होतं, पेट्रोलचं आपलं डिझेलचं नाही, ह्याचं रॉकेलचं, डिझेल वापरून चालतो तो रॉकेल वापरायचं, बऱ्याच वर्ष वापरला आम्हाला।
रबर होतं ते फक्त लिक्विड, बाकी काही नाही. जास्त हां वॉटर प्रूफिंग आहे ते. इसका यही तरीका है उतारने का, इसको मतलब इंसुलेट करने का, मतलब इसको प्रॉपर यही तरीका है, कोई और टेक्निक नहीं है। फ्रिज चढ़ा के गर्म से करना पड़ता है। हाँ इससे होता है, दूसरा कोई चीज़ नहीं होता है। लिक्विड वाला आता है वो क्या लिक्विड में क्या करते हैं उसको? टूल है जाएगा मिक्स करके पकड़ लेगा। जैसे ये इसके अंदर रबड़ के अंदर डाल देंगे तो वो मतलब पकड़ लेगा। सक्सेस हुआ नहीं है ना? होता है वो ऐसे ज़्यादा दिन नहीं टिकता है। ये मतलब बेस्ट है, ये टेक्निक बेस्ट है। जॉइंट कंप्लीट है। जब इसको बड़ा बड़ा जॉइंट करेंगे फक्त आणि 25 एकच असते. केबल वेगळे घ्यायला लागतात. फिरून तर 3.5 वाले देतात हे लोक. ये डामर पट्टी है ना, अपने साथ आती तो है। कोणती? ये कितके असते? अपने इधर आती है, उसमें पीएम में देते तो हैं। फ्री मान्सून नाही. हाँ रहती है ना, मतलब किसी काम के लिए फेंक देते हैं अपने। एक देते. और ये लोग लेके आते हैं टावर वाले, हम लोग को भी नहीं लगते है ना। खाली केबल अपना जो आता है ना क्वालिटी नहीं रहता. क्वालिटी नहीं रहता, वो सूख जाता है, 1 महीने रखो ना वो सूख जाता है, काम ही का नहीं किसी का। लेकिन ये अच्छी क्वालिटी की चीज़ हो ना, ये तो सीलेंट बहुत खतरनाक है ये, खाली पानी नहीं घुसने देगा अगर अच्छी जगह लगा दिया तो। अपना जो सीलेंट है ना निकलने के टाइम इतना ज़्यादा रहेगा, हाँ सूखने के बाद अपना बाल ऐसा पतला रहेगा. हाँ ख़त्म हो जाता है। मतलब क्या है? खतरनाक जॉइंट कर रहे हैं यार, ऐसी चीज़ मैं पहली बार देखा हूँ। यूजी देखा हूँ जॉइंट, लेकिन ये सब कुछ नहीं लगाते पहले। हाँ ये लगा गर्म करके बंद कर देते हैं। मतलब आज ITI में सिखाते हैं, ये सही है, पूरा यूज़ कर रहे हैं इधर। ओवरहेड केबल है ना. खालची नाही ना बोलू काल टाकली पण आपको साला कटने की संभावना ही नहीं है, यहाँ पे कोई मारेगा भी तो भी नहीं कटेगा, इतना मजबूत हो गया। सोसाइटी में कभी कट्टा ही नहीं जल्दी. ये लोग ने भी क्या कोडिंग का काम किया, इसकी वजह से कटा है. इधर मारे ते तुमची एजन्सी वाले हे नाही मारत, गाडी नाही मारत. आम्ही पण नाही मारत, छोटी केबल आहे म्हणून ते सोडून नाही म्हणून मारले, मोठ्याला नाही मारत. नाही मारत. अरे केबलला ते ट्यूबनी तेवढी मोठी होती ती, त्या ट्यूबच्या साईडला आहे तिथे. आणि तो कारण हे कसं जास्त पेपर कशासाठी असतो? गर्दन हे करतो, पोलीस मारायला एकतर. करू काय चालू? इथे जोडणं करूया. हल्दीला जोडला पाहिजे.